नमस्कार, स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। आज जिस दवाई के बारे में हम बात करेंगे वो बच्चों में यूज होने वाली कॉमन कोल्ड की जो सिरप है मैक्स्ट्रा सिरप की हम बात करेंगे। तो मैक्स्ट्रा सिरप की कंपोजिशन, उसके डोज, उसके यूज और उसके साइड इफेक्ट को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इसकी कंपोजिशन को हम जान लेते हैं। तो मैक्स्ट्रा जो सिरप है उसमें जो दो सॉल्ट होते हैं, पहला जो सॉल्ट होता है वो फिनाइल एफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड